है आपका, अभी तक आपने बहुत सारी धूम धड़ाम धड़ाके के साथ दिवाली मनाई होगी, ये प्रेम की दिवाली है और ये आपके लिए कितना खास है? आई थिंक मेरा ओपनिंग एक्ट है शायद, एंड हमारा एक जो पहला सेगमेंट है हमारे एक्ट में, मैं पूरा दिया के साथ कर रही हूँ. दैट विल बी अ विजुअल ट्रीट. सो अभी तक ऑनेस्टली मैंने डांसर्स के साथ पूरा देखा नहीं है, तो अब देख लूँगी. अच्छा, वेल द फर्स्ट सॉन्ग इज मनवा लागे, एंड उसके बाद हम लोग वेस्टर्न ट्रैक में जा रहे हैं. Samita, how do you normally celebrate Diwali? Do you like celebrating with firecrackers or do you like it the normal silent way? I prefer a silent Diwali, but that's really not possible here. Diwali is a very happy time. It's a festival of lights. That's the one time when the entire family comes together and, you know, celebrates it together. Traditionally, obviously, we wake up early, do our whole ritual. We have this oil bath thing that we do. Then put rangoli outside the house, light the entire house with diyas, and mom does a Lakshmi puja. So it's a very happy time. Well, nothing different. What we do traditionally every time is what we will obviously do this time as well. Samita, Bollywood is missing you. When do we see you back in a major film? I'm missing Bollywood too. So hopefully soon. How soon is soon? Soon is soon. I don't think unka abhi production hai. She's focusing on other things, right? Not the production. Samita, if I were to ask you to go back into the past, how was the bonding between you and Shilpa during Diwali? You know, how did you guys celebrate it during your childhood days? Everything that I just explained to you is something that we would obviously do as a family together. Salman bhi aa rahe hain, to kya unke saath bhi stage pe rahengi aap is film ki Diwali celebration mein? I think haan, shayad beginning mein there's going to be a little bit of interaction with him as well. Salman is touching 50 this year. Anything that you would like to say for him? Doesn't look 50 from any angle. I think he just gets better with age. That's all I will say. He's still super hot. The way he is. So is it true for him or the other superstar fans as well? Just for Salman. Is it just for Salman? You asked me about Salman, now you're going to other people also. Okay. I will just say they're all very good. Moving on. कब आ रहे हैं मेरी लाइफ में प्रेम? आएंगे जब टाइम है तब आएंगे. हाँ, I don't know, मैं प्रिडिक्ट नहीं कर सकती हूँ. आई थिंक प्यार जब होना है तो ऑटोमेटिकली हो जाता है. इट्स नॉट समथिंग दैट यू प्लान. Samita, झलक में लोगों ने आपको काफ़ी सराहा था. टीवी पर फिर से देखने वाले हैं किसी रियलिटी शो या किसी और अपीयरेंस पर? आई डोंट नो. झलक मेरी लाइफ में अचानक आ गया था. एवरीथिंग हैपेंड वेरी वेरी फास्ट. तो आई कॉन्ट प्रिडिक्ट वॉट आई एम गोइंग टू डू टुमारो. Whatever interests me, I will take on that work and do it. Samita, क्या आप आजकल टेलीविजन काफी पॉपुलर है, बड़े स्टार्स टेलीविजन पे आ रहे हैं, आप टेलीविजन शोज करना चाहेंगे या जैसे आपने रियलिटी फिक्शन करना चाहेंगे टीवी पे? आई थिंक आई एम ओपन टू इट, यस. अगर कोई अच्छा प्रोजेक्ट आएगा, एन इंटरेस्टिंग कैरेक्टर दैट आई कैन प्ले, वेदर इट इज़ ऑन टीवी, ऑन स्मॉल स्क्रीन और बिग स्क्रीन, आई थिंक आई वुड लव टू टेक ऑन दैट चैलेंज. Wishes for Diwali. Well, I'd just like to wish all the viewers a very, very happy Diwali. May your lives be filled with lots of love and light. And don't burst too many crackers, please, because it adds to noise pollution and pollutes the environment in any case. So that's about it. Thank you. बहुत ही प्रेम के साथ शादी हुई है, 2 साल हुए हैं. फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करूंगी, हस्बैंड के साथ डिनर पे जाएंगे, घर पे पूजा. एक्चुअली मैं ऑल्सो शिफ्ट कर रही हूँ एक नए घर में, सो आई थिंक इट्स परफेक्ट टाइमिंग. तो यस, घर पे पूजा करेंगे, फैमिली के साथ डिनर जाएंगे, एंड आई थिंक दैट्स गोना बी माई ड्रीम की दिवाली.
एक्चुअली खार में ही मैं 14th रोड पे रहती हूँ, 15th रोड पे शिफ्ट कर रहे हैं, खुद का घर लिया, अब तक रेंच पे थे, खुद का घर लिया, सो शिफ्ट कर रहता है। मेरा फेवरेट सॉन्ग है मैं तैनू समझावा की, इंडियन है, बहुत ही प्यारा शॉर्ट एंड स्वीट परफॉर्मेंस है, एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। मुझे तो नहीं बोला गया बट आई डोंट माइंड। अच्छा, मैं उस पर कमेंट नहीं कर पाऊँगी, मेरा कॉल नहीं ना, वो तो प्रोडक्शन का कॉल होता है। कहानी बताऊँ? नहीं, वो तो शगुन है या नहीं है? ऑफ कोर्स है, शगुन कहाँ जाएगी, उसकी आत्मा भी अभी है, बाद में वो भी आ जाएगी, सब कुछ, मतलब शगुन कहीं जाएगी नहीं, थोड़े टाइम के लिए शायद है, अब कैसे वो क्रिएटिवली हैंडल करते हैं उसका मुझे नहीं पता। दिवाली बहुत ही ऑस्पिशियस होता है, स्पेशल होता है, एंड इट्स वन ऑफ माय फेवरेट फेस्टिवल, तो मैं यही कहना चाहूँगी, इन्जॉय, हैप्पी दिवाली, प्ले सेफ, बी सेफ, एंड हैव लोड्स ऑफ फन। थैंक यू। मैं आज परफॉर्म करूँगी यहाँ पे, और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि ये पहली बार है एक्चुअली जो मैं परफॉर्म करूँगी दिवाली पे, यू नो, सो लाइफ ओके पे, सो मैं, हाँ, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, और ऑफ कोर्स सलमान भी आ रहे हैं, तो हम सब साथ दिवाली सेलिब्रेट करेंगे यहाँ लाइफ ओके में, सो या। सॉरी, कौन सा गाना पे? वो क्या बोलते हैं, पटाखा कोरी है ना, हाँ हाँ, हाईवे का गाना पटाखा कोड़ी, हाँ। सो थोड़ा सा अलग स्टाइल है एक्चुअली, हम तीन लड़कियां हैं जो परफॉर्म करेंगे, तो एक कथक स्टाइल में परफॉर्म करेंगे, और एक सालसा स्टाइल में, और मैं हिप हॉप स्टाइल में परफॉर्म करूँगी, सो कुछ अलग कॉन्सेप्ट है जो मुझे बहुत अच्छा लगा, इट्स अ नाइस मिक्स, और एंड में हम सब साथ में परफॉर्म करेंगे। प्रेम की दिवाली है जी, प्रेम के साथ दिवाली सेलिब्रेट की है इस दिवाली से पहले, क्या क्या, इससे पहले प्रेम यानी सलमान के साथ दिवाली सेलिब्रेट की है, फर्स्ट टाइम हुआ, हाँ किया था ना बिग बॉस में, आपको याद नहीं है क्या? हाँ किया था ना बिग बॉस में, किया क्या? हाँ, ये तो एक्चुअली ये तो कब से है, जब मेरा एक गाना है किस किस को प्यार करूँ मैं, बम बम, तो एक्चुअली बम बम शूटिंग के पहले, तो द लास्ट डे ऑफ रिहर्सिंग बिफोर द शूट, तो मेरा स्प्रेनिक हुआ है और बहुत बैड हुआ है एक्चुअली, तो आज तक मेरा ये चल रहा है, तो कितने बार मैं फिजियो के लिए जाती हूँ लेकिन फिर भी ये पता नहीं, फिर भी ये है, सो या सॉरी, वो तो अभी तक मैं शेयर नहीं कर सकती हूँ। सबसे अच्छी क्या कैसे सेलिब्रेट करना चाहती हूँ, प्रेम के साथ, पता नहीं, मुझे तो खाली पता है कि हम परफॉर्म करेंगे, वो स्टेज पर आएंगे, हम साथ में कुछ इंटरेक्शन करेंगे, और बस वो ही, हाँ। कितना प्रेम बांटेंगे, मतलब क्या, हाउ मच लव, प्रेम विद स्प्रेड, मुझे लगता है बहुत बहुत एक्चुअली, आई थिंक वी ऑल आर रियली वेटिंग टू सी सूरज बजातिया सर्स मूवी, बिकॉज ही मेक्स दिस वेरी ब्यूटिफुल वार्म फैमिली
मूवीज़ जो आप वो इंडियन कल्चर देख सकते हो, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है. एंड स्पेशली फॉर दिवाली इट्स सच अ परफेक्ट टाइमिंग, यू नो, बिकॉज इट्स ऑल अबाउट बीइंग विद द फैमिली एंड यू नो. सो आई थिंक इट्स, यू नो, इट्स गोइंग टू बी रियली नाइस, स्पेशली टू सी सलमान इन द प्रेम कैरेक्टर. तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है. क्या क्या वो ना भूल गई, मेरा वो नाम क्या है. आई एम एक्चुअली वेरी बैड इन रिमेम्बरिंग नेम्स. क्या वो है विद माधुरी जी के साथ. हाँ, यस, हम आपके है कौन. हाँ, हम आपके है कौन. सलमान को बोलना चाहिए क्या, हम आपके है कौन. अगर क्या बोलना चाहिए. क्यों. अरे वाह, सबसे बेस्ट सवाल वो ही है. मुझे कैसे पता, भगवान को पूछो. सलमान को पूछो. सलमान को पूछो. अच्छा चलो ठीक है, सलमान को पूछो जब वो यहाँ पे आएंगे. हैं जी जी जी. सलमान के साथ हाँ, ये मुझे पता नहीं. हाँ मतलब मुझे पता नहीं. ऑफ कोर्स करना चाहती हूँ. कब करना, जब टाइम राइट है उसी टाइम पे करना चाहती हूँ. अच्छा, मैं आप सबको हैप्पी दिवाली विश करना चाहती हूँ. आप बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करो फैमिली के साथ. एंड या थैंक यू. इस बार मैं सलमान का फैन सुपरमैन में कर रहा हूँ. सलमान का फैन सुपरमैन में कर रहा हूँ. आपको तो पता ही है मैं तो सलमान भाई का बहुत बड़ा फैन हूँ, और इस बार मैं एकदम मस्त डांस करूँगा और सबको खुश करूँगा. मेरी प्रेम की दिवाली यही है कि मैं एकदम दिवाली को अच्छे से सेलिब्रेट करूँ, फटाका अच्छे से फोड़ूँ, मस्त खाना खाऊँ, एकदम मस्त रहूँ, क्योंकि मैं टेंशन लेता नहीं हूँ, बस टेंशन देता हूँ. हाँ, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि सलमान भाई मेरे लिए एक भगवान है, और मैं सलमान भाई के सब डायलॉग जानता हूँ, क्योंकि भाइयों का भाई सल्लू भाई, उसका छोटा भाई अक्षत भाई, कोई शक. मेरा ऐसा स्टेप, मेरा स्टेप, मेरा स्टेप हाँ है, दिखा दूँ. इस बार मेरा फर्स्ट टर्म था, मेरे को 85% मार्क्स आया, और मैं भाई को बोला. हाँ, इस बार मेरा फर्स्ट टर्म एग्ज़ाम था, तो मेरे को इस बार 85% मार्क्स आया, तो मैं भाई को ये बात बोला, भाई बहुत खुश है. मेरे को ज़िंदगी में बस तीन चीज़ अच्छा लगता है, डांस करना, पढ़ाई करना और खाना खाना. हाँ, पहला खाना खाना, उसके बाद पढ़ाई करना, फिर डांस करना. खाने में सबसे ज़्यादा मेरे को चिकन पसंद है, चिकन. इस बार हम दिवाली मना रहे हैं लाइफ ओके के साथ, जो है प्रेम की दिवाली, तो बस इसीलिए मैं यहाँ पे हूँ.
मेरा क्योंकि ये दिवाली शो है, मैं ये कहना चाहूँगी कि जो भी फेस्टिवल्स है हमारे देश में, उसे आप किसी मज़हब के रूप से देखा ना करें। आपको उसे देखना है एज अ फेस्टिवल, चाहे वो ईद हो या क्रिसमस हो या दिवाली हो, सी इट एज अ सेलिब्रेशन ऑफ लाइफ। क्योंकि हम सब जो है इंसान, कोई भी फेस्टिवल इसलिए मनाता है बिकॉज दे वॉन्ट टू सेलिब्रेट लाइफ। सो आप इस बार दिवाली मनाइए, प्रेम से मनाइए और प्रेम की दिवाली मनाइए। The show has not yet started. We are yet to start. And इस वक्त मुझे बाकी जो शो के कलाकार हैं या गेस्ट हैं उनके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। थैंक यू। तो हाईवे का एक गाना है और हम एक त्रिबल थ्री एक्ट कर रहे हैं, त्रिगल बंदी। हमने सुना है जुगल बंदी के बारे में, बट हम त्रिगल बंदी कर रहे हैं। सो मैं सिर्फ अकेले नहीं, मैं दो और लड़कियों के साथ डांस कर रही हूँ एंड दे आर प्रोफेशनल डांसर्स एंड मैं काफ़ी आई एम एन एक्टर, आई एम नॉट रियली अ डांसर। सो आई होप कि मैं थोड़ा जस्टिस करूँ। सॉरी, टॉक्स आर ऑन, लेकिन अभी तक इतना मतलब मैं न्यूज़ अभी तक आउट नहीं कर सकती हूँ। इट्स स्टिल टॉक्स आर ऑन। या जी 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 मैं भी एंड मेरी सिस्टर भी बचपन से हम सूरज बजाते के बहुत बड़े फैंस हैं, बिकॉज उनके जो फिल्म्स है दे हैव अ मैसेज, वो फैमिली ओरिएंटेड है एंड उसमें सब कुछ एकदम ग्रैंडियर और यू नो शुभ और फेस्टिविटी सबके साथ, आप फैमिली के साथ देख सकते हो, वैसे वाले फिल्म्स हैं। एंड सूरज जी ने खुद एक बार मुझे नरेशन दी थी अपने सीरियल के लिए जो हो नहीं पाया, वो टीवी शो था जो हो नहीं पाया। एंड उसके बाद इमीडिएटली मुझे बेइंतहा की ऑफ़र आई थी एंड आई यू नो एंडेड अप डूइंग टेलीविजन। लेकिन हाँ, आई मीन सूरज बजातिया है ही इतने बड़े डायरेक्टर के वो चाहे टेलीविज़न करे या फिल्म्स, उन्हें तो हिट होना ही है एंड आई विश हिम वन मोर हिट दिस दिवाली। नॉर्मली हम फैमिली के साथ मनाना पसंद करते हैं एंड पल्यूशन और ज़्यादा नॉइज़ वाले जो पटाखे सारे होते हैं वो मुझे भी पसंद नहीं है और मेरी सिस्टर अमृता को भी पसंद नहीं है। सो हम हमेशा ये ट्राई करते हैं कि भी जस्ट यू नो घर को सजाना दियों के साथ, फूलों के साथ, कलर के साथ, रंगोली के साथ, ऐसे ही मनाते हैं हम दिवाली। सो मेरे यानी प्रीतिका राव के तरफ से आप सबको वेरी वेरी हैप्पी दिवाली एंड प्ले अ सेफ दिवाली जो नॉइज़ फ्री भी हो और पॉल्यूशन फ्री भी। हैप्पी दिवाली। अच्छा, मेरी दिवाली तो हमेशा की तरह बहुत ही रंग बिरंगी होने वाली है, पर इस साल मैं शूट कर रही हूँ तो मुझे नहीं लगता कि मैं सेलिब्रेट कर पाऊँगी, पर कोशिश करूँगी कि मैं सेलिब्रेट कर पाऊँ और दिए जलाऊँ और पटाखे फोड़ूँ। क्योंकि अगर आप मुझसे पूछो तो पर्सनली मुझे दिवाली का जो त्यौहार है वो बहुत ही पसंद है और मुझे रंगोली करना पसंद है, पटाखे फोड़ना पसंद है, मिठाई खाना अच्छा लगता है, फैमिली के साथ रहना अच्छा लगता है। पर अनफॉर्चुनेटली मैं इस साल शूट करने वाली हूँ तो मैं धूम धमाके के साथ सेलिब्रेट नहीं कर पाऊँगी।
नहीं, दिवाली में जनरली सब लोग इंडियन ही कपड़े पहनते हैं मेरे हिसाब से, तो मैंने किसी का लुक देखा नहीं है. तो डेफिनेटली क्योंकि दिवाली खुशियों का त्यौहार है एंड इंडियन ट्रेडिशन है, तो आप इंडियन जनरली पहनते हो, तो मैंने वो ही अडॉप्ट करने की कोशिश की है. करिश्मा, आमतौर पर दिवाली में धूम धड़ाका होता है, ये प्रेम की दिवाली एक्चुअली, तो इस प्रेम की दिवाली के आप लोग क्या कहना चाहेंगे? इस प्रेम की दिवाली के लिए, जैसे कि आप देखेंगे पूरा शो, इस प्रेम की दिवाली के लिए मैं स्पेशली बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि ऑफकोर्स सलमान खान आ रहे हैं और वो अपने जो नई फिल्म है प्रेम रतन धन पायो, उनका यू नो प्रमोशन कर रहे हैं, ऑल ऑफ दैट. तो मैं इस फिल्म को लेके और मैं इस प्रमोशन के को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, और ऑफकोर्स राघव भी बहुत एक्साइटेड है सलमान खान और सोनम कपूर से मिलने के लिए.